हेलो गाइस, देखिए मैं चाउमीन बना रही हूँ अपने बच्चों के लिए। इन लोगों को मन है चाउमीन खाने का, तो मैं घर में बना रही हूँ। तो बाजार का चाउमीन अच्छा नहीं होता है, इसीलिए आप मम्मी लोग इसमें भी क्या क्या ऐसे डाली हो? खाएंगे। इसमें अदरक, प्याज, शिमला मिर्च, लहसुन का पेस्ट, मिर्ची का पेस्ट, पत्ता गोभी, सब कुछ इसमें है। विनेगर भी है। उसके बाद इसमें सॉस भी लगा कर रखी हूँ और मैं ऐसे चाउमीन बनाती हूँ। इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। आप लोग भी एक बार बना कर देखिएगा, इतना अच्छा इसका टेस्ट आता है।